Bismillahir Rahmanir Rahim. Welcome to this 9th lecture of Digital Image Processing. In this lecture, we will see that how to write conditional and loop statements in MATLAB, and we will also learn that how to write your own scripts or functions in MATLAB. So let's start from conditional statements. First of all, we will see some basic concepts like relational operators and logical operators available in MATLAB. So like other languages, there are six relational operators: less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, and not equal to. So let's have some practice of these relational operators. First of all, we will use assign values to these two variables A and B, and we want to check that whether A is not equal to B. Because the answer is true, the output will be 1. Okay. Again, we want to check that whether A is greater than equal to B. Because it's not true, the answer will be false or 0. Okay. इसी तरह से MATLAB में तीन तरह के logical operators available हैं: AND, OR, NOT. NOT के sign को हम इससे represent करते हैं, जो कि किसी भी operand के साथ लगेगा तो उसकी negation करेगा. AND का sign जो है वो AND का operator दो तरह के available हैं. एक element wise operator है जो कि अपने scalars और vectors दोनों के लिए available है, whereas एक double ampersand के साथ short circuit AND है जो कि सिर्फ scalar operand के लिए available है. इसी तरह से element wise OR जो है वो scalar और vectors दोनों के लिए available है, जबकि short circuit OR जो है वो सिर्फ स्केलर्स के लिए अवेलेबल है. ओके. शॉर्ट सर्किट का मतलब ये है कि लेट्स से किसी लॉजिकल एक्सप्रेशन में अगर शॉर्ट सर्किट ऑपरेटर यूज़ होता है तो पहला ऑपरेंड जब हम लेफ़्ट टू राइट उसको स्कैन करेंगे लॉजिकल एक्सप्रेशन को, तो पहले ऑपरेंड की जो वैल्यू है वो अगर डिसाइड कर लेती है कि क्या रिजल्ट होगा, तो दूसरे ऑपरेंड की वैल्यू वैल्यूएट नहीं होगी. ओके. लेट्स से A is equal to true, B is equal to false. We have given these two values to these two variables, and we want to check that whether A is A and B's result. Here we have used a short circuit AND. So it's possible to use it because both A and B are scalar. Now because true and false is false, the answer will be 0. Next time we have used a vector A, a vector of boolean values. Here two boolean values in this vector A, and we want to have a short circuit AND of these two operands A and B. It's not permittable in MATLAB because vectors short circuit AND cannot be applied to vectors. So if we want to use this command, then the following error will come, and it's possible to use AND operation between these two operands with the help of single ampersand because it's element wise AND. तो इसमें ट्रू एंड फॉल्स का आंसर जो है वो फॉल्स होगा. फॉल्स एंड फॉल्स का आंसर भी फॉल्स होगा. इट मींस के हमें एक वेक्टर जिसमें फॉल्स और फॉल्स दो वैल्यूज़ होंगी वो रिटर्न होगा, मींस 0 0 जो है इसकी आउटपुट जो है वो रिटर्न होगी. ओके. अच्छा, अब कंडीशनल स्टेटमेंट्स में हम पहली स्टेटमेंट इफ़ देखते हैं. सिंपल इफ़ का जो सिंटैक्स है, आप इफ़ रिजर्व वर्ड यूज़ होगा, एक कंडीशन होगी और उसके बाद बॉडी ऑफ इफ़ होगी जिसमें एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स हो सकती हैं, और इस बॉडी को एंड के ज़रिए से इनक्लोज होना ज़रूरी है. ओके.
तो एक एग्जांपल लेते हैं, ए को हमने 24 दिया, बी को 20, एंड इफ़ ए इज़ ग्रेटर देन इक्वल टू बी, येस ऑफ कोर्स ए इज़ ग्रेटर देन बी इक्वल टू बी, तो फिर हमें ये मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए। दैट्स वाई द आउटपुट ऑफ दिस कोड विल बी बी इज़ नॉट ग्रेटर देन ए। ओके, इफ एल्स का भी ऐसा ही सिंटेक्स है कि आपने इफ़ जो है वो रिजर्व वर्ड यूज़ होगा, कंडीशन होगी, उसके बाद एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स की बॉडी होगी, और उसके बाद एल्स रिजर्व वर्ड होगा, और उसके बाद एल्स की बॉडी में एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स होंगी, एंड देन इट विल बी इनक्लोज्ड विद एंड रिजर्व वर्ड। ओके, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर इफ़ एल्स यूज़ की, और चूँकि यहाँ जो कंडीशन है ए इज़ ग्रेटर देन इक्वल टू बी, दैट इज़ फॉल्स, तो एल्स का पोर्शन चलेगा। इट मीन्स द इफ इफ वी रन दिस कोड देन फॉलोइंग मैसेज विल कम, बी इज़ ग्रेटर देन ए। ओके, अच्छा, अब इनकी इफ़ या इफ एल्स की नेस्टिंग भी हो सकती है। लेट्स से हियर आई हैव गिवन एन एग्जांपल ऑफ नेस्टेड इफ। लेट्स से वी वांट टू इवेल्युएट दिस कोड, व्हाट शुड बी द आउटपुट ऑफ दिस कोड। सिंस ए इज़ 20 एंड बी इज़ 24, ए इज़ ग्रेटर देन 10, येस ट्रू, इसका आंसर ट्रू होगा, एंड ए इज़ ग्रेटर देन बी इज़ फॉल्स, लेकिन इसके साथ नॉट है, तो फॉल्स का नॉट क्या होगा, ट्रू। तो इट मीन्स फर्स्ट ऑपरेंड इज़ ट्रू, सेकेंड ऑपरेंड इज़ ट्रू, इट मीन्स एंड दरमियान में लगा हुआ है, तो ओवरऑल आंसर इज़ ट्रू। तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी इफ़ की बॉडी में फर्दर इफ़ है। तो इफ़ बी इज़ ग्रेटर देन ए, बिकॉज बी में 24 है, ए में 20 है, तो येस ऑफ कोर्स बी इज़ ग्रेटर देन ए, ये भी ट्रू हो जाएगी, तो ये मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए। सो इफ़ वी रन दिस कोड देन द मैसेज बी इज़ ग्रेटर देन ए एंड ऑल्सो ग्रेटर देन 10 विल बी डिस्प्लेड। ओके, नेस्टेड इफ एल्स की एक एग्जाम्पल देखते हैं। लेट्स से यहाँ पे हमने ए में वही 20 और बी को 24 दिया, बिकॉज ए इज़ ग्रेटर देन बी इज़ फॉल्स, तो एल्स की बॉडी चलेगी। अब एल्स की बॉडी में फर्दर इफ एल्स लगी हुई है। ओके, तो बिकॉज बी इज़ ग्रेटर देन ए, तो दैट्स वाई ये जो है वो बी इज़ ग्रेटर देन ए, ये मैसेज, ये स्ट्रिंग डिस्प्ले होनी चाहिए। ओके, इसी तरह से यहाँ पे एक और एग्जांपल हमने देखी, जिसमें इफ़ की बॉडी में फर्दर इफ एल्स है और एल्स की बॉडी में भी इफ एल्स है। ओके, जब हम इस कोड को चलाते हैं तो ये मैसेज डिस्प्ले होता है, बिकॉज ए इज़ 9 बी इज़ 12, क्या ए ग्रेटर है 10 से, नो फॉल्स, तो इट मीन्स फॉल्स यहाँ से, और अपने ए इज़ ग्रेटर देन बी, ये भी फॉल्स है, लेकिन इसके साथ नॉट है, तो इसका आंसर जो है वो ट्रू हो जाएगा ओवरऑल। तो इस शॉर्ट सर्किट और में पहले ऑपरेंट का आंसर तो फॉल्स हुआ, दूसरे का ट्रू हुआ, तो ओवरऑल इस और की वजह से इसका आंसर जो है वो ट्रू है। तो ये इफ़ की बॉडी चलेगी, और इफ़ की बॉडी में बिकॉज बी इज़ ग्रेटर देन ए, बी में 12 है, ए में 9 है, तो इसका मतलब ये बी इज़ ग्रेटर देन ए एंड ऑल्सो ग्रेटर देन 10, ये मैसेज डिस्प्ले होगा। ओके, सो इस तरह से हम जो है वो मैटलैब में इफ़ या इफ एल्स की स्टेटमेंट्स को यूज़ करते हैं। अब एक और स्टेटमेंट है स्विच की स्टेटमेंट, तो उसके लिए मैंने एग्जांपल लिखी है। लेट्स से हमने एक इनपुट का फंक्शन यूज़ करते हुए एक मैसेज डिस्प्ले किया, और यूज़र से वैल्यू ली, और वो एक न्यूमेरिक नंबर है, और वो हमने किसको असाइन किया, वेरिएबल ए को, और फिर उस वैल्यू की बेस पे हम स्विचिंग कर रहे हैं। अगर वो वैल्यू 1 हुई तो हम ये स्ट्रिंग ओ एन ई 1 डिस्प्ले करेंगे, फिर टी डब्ल्यू ओ 2 इन केस ऑफ 2 वैल्यू, एंड सिमिलरली इन केस ऑफ 3 दिस स्ट्रिंग विल बी डिस्प्लेड, एंड 4। और अगर जो है वो वैल्यू जो यूज़र ने एंटर जो ए में एंटर की, वो ए की वैल्यू ना 1 है, ना 2 है, ना 3 है, ना 4 है, तो ऑटोमेटिकली ये अदरवाइज का पोर्शन चलेगा। सो अदरवाइज इज़ अ रिजर्व वर्ड। ओके, तो उसमें जो स्टेटमेंट लिखी होंगी वो चलेंगी। ओके, तो लेट्स से यूज़र ने मैसेज डिस्प्ले किया, एंटर वैल्यू ऑफ ए, मतलब यूज़र ने जो वैल्यू एंटर की 2 इस मैसेज के डिस्प्ले होने पे, तो ये स्ट्रिंग डिस्प्ले हो जाएगी। ओके, अच्छा, एक और हमने इस कोड को रन किया, एक और डेमो रन में इसने यूज़र ने एंटर किया 7, तो पहली लाइन ब्लैंक आई है, बिकॉज अदरवाइज का पोर्शन चलेगा, क्योंकि
क्योंकि ए की वैल्यू ना वन है, टू थ्री फोर इनमें से नहीं है, तो अदरवाइज का पोर्शन चलेगा. तो पहली स्टेटमेंट डिस्प सिंगल कोट्स में स्पेस डिस्प्ले की हुई है, तो इसका मतलब ये है कि एक ब्लैंक लाइन जो है वो डिस्प्ले होगी, और उसके बाद ये मैसेज दूसरी लाइन पर डिस्प्ले होगा, इज़ नॉट बिटवीन वन एंड फोर. ओके, तो इस तरह से इफ़ एल्स या उनकी नेस्टिंग या स्विच स्टेटमेंट्स आप यूज़ कर सकते हैं. ये तमाम क्या है? कंडीशनल स्टेटमेंट्स. ओके, अब नेक्स्ट मॉड्यूल देखते हैं लूप स्टेटमेंट्स. तो भाई दो तरह के लूप्स होते हैं मैटलैब में, एक वाइल का लूप है और एक फॉर का लूप है. तो लाइक सम अदर लैंग्वेजेस, जैसे आपने जावा में, सी प्लस प्लस में, या हो सकता है कुछ और लैंग्वेजेस में, तीन तरह के लूप्स देखे हैं, वाइल, डू वाइल और फॉर. तो मैटलैब में आपको डू वाइल का भी काम करवाना हो तो वाइल के ज़रिए से ही आप जो है उसे करवा सकते हैं. ओके, इस तरह से कंडीशन सेट करें कि फ़र्स्ट टाइम कंडीशन जो है वो लाजमी ट्रू हो, और फिर उसके बाद जो है वो चेकिंग हो जाए. ठीक है, तो लेकिन कंडीशन हमेशा पहले ही चेक होगी, क्योंकि हम जो है वो सिर्फ वाइल का लूप अवेलेबल है मैटलैब में, और वाइल के ज़रिए से ही वो डू वाइल वाला भी काम जो है हमें करना पड़ेगा. ओके, तो इन शॉर्ट मैटलैब में दो तरह के लूप्स अवेलेबल हैं, पहला वाइल है और दूसरा फॉर है. और इसका सिंटैक्स भी बिल्कुल वैसा ही है कि वाइल के रिजर्व वर्ड से ये लूप स्टार्ट होगा, फिर कोई कंडीशन आएगी, और इस कंडीशन के ट्रू होने पे वाइल की बॉडी चलेगी, जिसमें एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स हो सकती हैं, और इस बॉडी के एंड पे एंड का रिजर्व वर्ड होना लाजमी है. ओके, सो लेट्स से हम इस कोड को रन करते हैं. तो यूज़र से एक वैल्यू थ्री ली, बिकॉज थ्री इज़ ग्रेटर देन वन, तो ये लूप चलेगा, थ्री डिस्प्ले होगा, और फिर जो है वो वैल्यू टू हो जाएगी, फिर उसके बाद टू डिस्प्ले होगा, और फिर वैल्यू वन हो जाएगी, बिकॉज वन इज़ नॉट ग्रेटर देन वन, तो लूप विल बी टर्मिनेटेड. तो इसका मतलब है थ्री टू दो मुख्तलिफ लाइनों पर ये डिस्प्ले आ जाएगा. ओके, तो वाइल के लूप की आप नेस्टिंग भी कर सकते हैं, लाइक इन दिस एग्जाम्पल, इफ़ यूज़र हैज़ गिवन फोर, तो फर्स्ट टाइम आउटर वाइल जो है वो फोर वैल्यू पे ऑफ कोर्स चलेगा, बी की वैल्यू फोर सेट होगी, और फिर फोर टाइम्स ये अंदर वाला लूप चलेगा, जिससे फोर स्टार्स डिस्प्ले होंगे, और जैसे ही लूप ख़त्म होगा तो हमने एक लाइन जो है वो नेक्स्ट लाइन पे कर्सर ले गए बैक स्लैश एन के ज़रिए से, और फिर जो है वो ए में कमी हुई, नेक्स्ट टाइम ये ए थ्री हो जाएगा, तो नेक्स्ट टाइम थ्री स्टार्स डिस्प्ले होंगे, फिर एक लाइन अगली लाइन पर गए, फिर टू स्टार्स, फिर अगली लाइन पर गए वन स्टार, और फिर जो आउटर लूप टर्मिनेट हो जाएगा. ओके, तो हमने देखा कि यहाँ पे एफ प्रिंट एफ का फंक्शन यूज़ किया, तो इट्स आल्सो पॉसिबल इन मैटलैब कि आप एफ प्रिंट एफ लिख कर, तो उसमें कोई भी स्ट्रिंग या कोई भी स्पेशल करेक्टर, जैसे आप सी प्लस प्लस में या दूसरी लैंग्वेजेस में यूज़ करते थे, तो सी में यूज़ करते थे, तो वो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं. ओके, तो वाइल का लूप जो है वो आप इस तरह से यूज़ करेंगे. अच्छा, दूसरा लूप है फॉर का लूप. फॉर के लूप में जो मैटलैब का स्टाइल है कि जैसे ही लूप स्टार्ट हुआ तो उसके बाद फॉर आपने रिजर्व वर्ड दिया, उसके बाद एक वेरिएबल जिसकी बेस पे आपने फॉर के लूप को चलाना है, उस फिर आपने एक लोअर लिमिट दी, और फिर आपने एक रेंज असाइन कर दी कॉलन लगा के, या अगर आपने अपर लिमिट दे दी तो इट मींस कि बाय डिफ़ॉल्ट लोअर लिमिट से अपर लिमिट के दरमियान हर अगली वैल्यू का फासला पिछली वैल्यू से प्लस वन का होगा. और अगर आप वो फासला अपनी मर्ज़ी से असाइन करना चाहते हैं तो फिर आपको लोअर लिमिट के बाद एक कॉलन लगा के फिर वो जो फासला है वो देना होगा, फिर अगला कॉलन लगा के अपर लिमिट देनी होगी, जिसको हम अगली एग्जांपल में इस तरह की नेक्स्ट स्लाइड पे हम अगली एग्जांपल ऐसी देखेंगे. ओके, सो इस एग्जांपल में सिंपल रेंज दी हुई है वन से लेकर ए तक. अगर यूज़र ने ए में फोर एंटर किया तो इट मीन्स ये आउटर लूप फोर टाइम्स चलेगा, पहले i की वैल्यू 1 के लिए, नेक्स्ट टाइम i की वैल्यू 2 के लिए, नेक्स्ट टाइम i की वैल्यू 3 के लिए, नेक्स्ट टाइम i की वैल्यू 4 के लिए. और जब भी ये आउटर लूप चलेगा तो अंदर वाला लूप j की वैल्यू 1 से i तक चलेगा. इट मींस के फर्स्ट टाइम j का लूप जो है 1 से 1 तक, यानी 1 टाइम चलेगा, तो एक स्टार हम डिस्प्ले कर लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट लाइन पे दो स्टार, तीन स्टार, चार स्टार. तो इस तरह से राइट एंगल ट्राइंगल आप ड्रॉ कर सकते हैं इस तरह के नेस्टेड फॉर के ज़रिए से अपने मैटलैब में. एक और एग्जांपल देखते हैं, और इस एग्जांपल में हम इसी तरह का जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल जो है हम रिवर्स ऑर्डर में डिस्प्ले कर रहे हैं, कि जिसमें
चार जो है वो अगर यूज़र ने एंटर किया तो फोर स्टार्स पहली लाइन पर आने चाहिए, देन थ्री, देन टू, देन वन। तो हमें ए से ही यानी यूज़र की गिवन वैल्यू से आई की वैल्यू स्टार्ट करनी है और हर अगली वैल्यू पिछली वैल्यू से एक कम होनी चाहिए। अब ये डिस्टेंस हमने अपनी मर्ज़ी का असाइन किया, यानी कि ये बाय डिफ़ॉल्ट वन का डिस्टेंस नहीं है, तो फिर हमें कॉलन लगा के अपना डिस्टेंस देना होगा, फिर कॉलन लगा के हमें आखिरी लिमिट देनी होगी। इट मीन्स कि वी वांट टू स्टार्ट फ्रॉम फोर एंड द डिस्टेंस बिटवीन द प्रीवियस वैल्यू एंड द नेक्स्ट वैल्यू शुड बी माइनस वन एंड वी वांट टू गो अप टू वन। ओके, तो हमने फोर जो भी यूज़र ने एंटर किया वो ए लिया लोअर लिमिट, और उसके बाद जो है हमने माइनस वन से जो है वो हर नेक्स्ट वैल्यू दी और फिर अपनी अपर लिमिट जो है वन सेट कर दी। ओके, तो इस तरह से आप रेंजेस डिफाइन करेंगे फॉर के लूप में, इस तरह से आप ये सिंटैक्स है उसका। ओके, तो आप आई होप के आप अब मैटलैब में कंडीशनल और लूप स्टेटमेंट्स के ज़रिए से कोडिंग कर सकते हैं, और ये कोड अगर आप बना के अपनी फाइल मैटलैब की फ़ाइल अपना स्क्रिप्ट तैयार करना चाहते हैं या उसकी बेस पे अपना एक फंक्शन बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक न्यू स्क्रिप्ट ओपन करना होगा और उसमें अपना कोड लिखना होगा, और कोड लिखने के बाद आपने उसे सेव करना है। आप अपनी फ़ाइल को कोई भी नाम दे दें लेकिन उसकी एक्सटेंशन जो है वो डॉट एम ही रहनी चाहिए। ओके, बिकॉज डॉट एम जो है वो मैट लैब के स्क्रिप्ट को रिप्रेजेंट करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये मैंने कोड लिखा और इसको मैंने इस फाइल में सेव कर दिया। इस फाइल का नाम माई स्क्रिप्ट डॉट एम है, और जब आप इस फाइल को रन करेंगे इस बटन की मदद से, रन का ये जो बटन है, ठीक है, तो आपका कमांड विंडो में ये इसका जो भी आउटपुट है वो आ जाएगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, पहला इनपुट का फंक्शन एंटर वैल्यू ऑफ ए मैसेज विल बी डिस्प्लेड हेयर, और यूज़र से ए वैल्यू लेगा। अगर यूज़र ने फोर दिया तो इस तरह की आउटपुट जो है वो कमांड विंडो के अंदर डिस्प्ले हो जाएगी। ओके, अच्छा, अगर आप अपना फंक्शन बनाना चाहते हैं, तो पहले तो हमने बात की कि आप अपना स्क्रिप्ट बनाना चाहते हैं, तो उसमें सिंपली आपने जो भी कोड है वो लिखा और बस उसको सेव किया, और उस फाइल को आप कमांड विंडो के ज़रिए से रन कर लें लिखने के बाद, या फिर आपको वो जो बटन था प्ले का बटन वहाँ से आप रन करें। तो लेकिन अगर आप अपना फंक्शन बनाना चाहते हैं, तो फिर आप जो भी स्क्रिप्ट के अंदर कोड लिखेंगे उसमें आप स्टार्ट करेंगे कोड को फंक्शन के रिजर्व वर्ड से। ओके, आपने फंक्शन का रिजर्व वर्ड दिया, उसके बाद आपने जो पॉसिबल आउटपुट्स हैं, अगर आपके फंक्शन की एक आउटपुट है तो हमने इस वेक्टर के अंदर सिर्फ एक वेरिएबल दिया हुआ है। ओके, अगर दो आउटपुट्स आपके फंक्शन से रिटर्न करवाना चाहते हैं, तो फिर आपने ये जो वेक्टर दिया हुआ है इसमें आपने दो वेरिएबल्स देने हैं। ठीक है, तो बहरहाल ये फंक्शन रिजर्व वर्ड, उसके बाद फिर एक वेक्टर आपने लिखना है जिसमें आप पॉसिबल जो आउटपुट्स हैं उनको आप रिप्रेजेंट करेंगे, उनके लिए जो वेरिएबल आपने मखसूस किए हैं वो आ जाएंगे। इज़ इक्वल टू का साइन है, उसके बाद फंक्शन का नाम आएगा, और फिर फंक्शन के इनपुट पैरामीटर्स वो आप यहाँ पर लिख देंगे पैरेंथेसिस के अंदर। ओके, तो ये मैंने एक सिंपल सा फंक्शन लिखा है जिसका नाम रखा है चेक IN अंडरस्कोर INV। ये एक हम इस फंक्शन को एक मैट्रिक्स इनपुट करना चाहते हैं, और ये चेक करना चाहते हैं कि क्या उसका इन्वर्स पॉसिबल है या नहीं, और अगर उसका इन्वर्स पॉसिबल है तो उसको कैलकुलेट करने के बाद उसके इन्वर्स को डिस्प्ले करना चाहते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इस फंक्शन को एक वेरिएबल देंगे जिसमें एक मैट्रिक्स होगा, और हमने उस वेरिएबल को ए से रिप्रेजेंट किया, और हमें वो जो अगर उसने इन्वर्स कैलकुलेट किया तो वो इन्वर्स INV नाम के वेरिएबल को मिल जाना चाहिए। ओके, तो इस मुनासबत से हमने ये पहली लाइन लिखी है। एक और चीज़ काबिल गौर है इसमें, वो ये है कि चेक अंडरस्कोर INV आपने इस फंक्शन का नाम रखा है, तो इस फाइल का नाम भी चेक अंडरस्कोर INV होना ज़रूरी है। ओके, तो इस फंक्शन का नाम और इस फाइल का नाम सेम होना ज़रूरी है। ओके, तो ये लाइन लिखने के बाद नेक्स्ट ये एक दो तीन लाइंस जो हैं ये हमने लेट से कुछ कमेंट्स लिखे हैं,
तो फंक्शन के ये जो पहली लाइन लिखने के बाद जो भी नेक्स्ट कमेंट आएगा वो फंक्शन की डिस्क्रिप्शन होगी। ओके, तो इट मींस के अगर आप कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके हेल्प लिख के और इस फंक्शन का नाम लिखेंगे तो इस फंक्शन की जो डिस्क्रिप्शन वही आएगी जो आपने यहाँ पे पहली लाइन में फंक्शन की डिस्क्रिप्शन लिखी होगी। ओके, तो इस फंक्शन में हमने क्या किया कि हमने एक मैट्रिक्स ए इनपुट करवाया, उसका साइज़ कैलकुलेट किया और जो नंबर ऑफ़ रोज़ हैं वो एम में आ गई, नंबर ऑफ़ कॉलम्स जो हैं वो एन में आ गए। अगर नंबर ऑफ़ रोज़ और नंबर ऑफ़ कॉलम्स आपस में बराबर ना हुए, मीन्स इफ़ एम इज़ नॉट इक्वल टू एन, तो इट मीन्स के इसका इन्वर्स पॉसिबल नहीं है बिकॉज इट्स नॉट अ स्क्वेयर मैट्रिक्स। तो हमें ये मैसेज डिस्प्ले करना है कि दिस मैट्रिक्स इज़ नॉट स्क्वेयर मैट्रिक्स और फिर रिटर्न कर जाना है फंक्शन से। अच्छा, अगर ऐसा नहीं है तो इट मीन्स दिस इज़ अ स्क्वेयर मैट्रिक्स बट स्टिल इट्स पॉसिबल दैट इस इनवर्स इज़ नॉट पॉसिबल, तो फिर क्या होगा? तो हमें ये चेक करना होगा कि क्या इसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो है। इफ़ इट्स डिटर्मिनेंट इज़ ज़ीरो तो इट मीन्स इट्स अ सिंगुलर मैट्रिक्स, तो उस केस में हमें मैट्रिक्स डिस्प्ले करना है मैट्रिक्स इज़ अ सिंगुलर मैट्रिक्स एंड इट्स रिटर्न इज़ इनवर्स इज़ नॉट पॉसिबल, तो हमें रिटर्न कर जाना है। और अगर ऐसा भी नहीं है तो इसका मतलब है कि ये मैट्रिक्स स्क्वेयर मैट्रिक्स भी है, इसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो भी नहीं है, तो इसका मतलब है कि इसका इन्वर्स पॉसिबल है। तो ऐसे केस में हमने जो आउटपुट वेरिएबल ए आई एन वी यहाँ सेट किया था, ए आई एन वी, हमने उस आउटपुट वेरिएबल को आई एन वी का फंक्शन अप्लाई करके अपने ए पर जो भी आंसर आएगा वो इसको दे देना है। तो इन्वर्स का फंक्शन हमने पढ़ा था बिल्ट इन फंक्शंस के लेक्चर में कि जब किसी मैट्रिक्स पे अप्लाई होगा तो उस मैट्रिक्स का इन्वर्स जो है वो रिटर्न करेगा। तो ये हमने इन्वर्स इस वेरिएबल को साइन किया, तो और साथ ही फंक्शन में कोई और कमांड नहीं है, ये फंक्शन ख़त्म हो गया। तो इट मींस कि जब भी इस फंक्शन को कॉल किया जाएगा, लेट्स से यहाँ से हमने इसे कॉल किया, पहले हमने एक मैट्रिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके हमने एक मैट्रिक्स बनाया जिसमें दो रोज़ तीन कॉलम्स हैं, और फिर हमने चेक आई एन बी फंक्शन को कॉल किया और ये मैट्रिक्स इसे पास किया, और जो आंसर है वो हम रिटर्न करवा रहे हैं वेरिएबल बी को। तो होगा ये कि बिकॉज़ ये ए मैट्रिक्स जो है ये स्क्वेयर मैट्रिक्स नहीं है, इसमें दो रोज़ हैं तीन कॉलम्स हैं, तो ये जवाब आएगा इसका, यानी कि ये रिटर्न होगा कि मैट्रिक्स इज़ नॉट स्क्वेयर और ये फंक्शन रिटर्न कर जाएगा। अब चूंकि ये फंक्शन एब्रप्टली रिटर्न करेगा और ए आई एन बी को आउटपुट असाइन नहीं होगी, तो साथ ही ये मैसेज भी आ रहा होगा कि ए आई एन बी को आउटपुट जो है वो असाइन नहीं हुई। ठीक है, अच्छा, अब हम एक और इसका इसी फंक्शन का रन करते हैं जिसमें मैट्रिक्स हमारा स्क्वेयर है। तो हमने जब ये मैट्रिक्स इस फंक्शन को पास किया और फिर हमने इस फंक्शन को कॉल किया, तो वेरिएबल बी को असाइन हुआ ए का इन्वर्स, और ये इन्वर्स कुछ ऐसा होगा। ओके, अच्छा, एक और दफ़ा हमने रन किया और इस दफ़ा मैट्रिक्स स्क्वेयर है लेकिन मैट्रिक्स सिंगुलर है। तो ऐसे केस में चूंकि इस ए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट ज़ीरो है बिकॉज 3 × 2 इज 6 एंड 6 × 1 इज 6, सो 6 − 6 इज इक्वल टू 0, द डिटर्मिनेंट ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 0, सो दैट्स वाई दिस मैट्रिक्स इज अ सिंगुलर मैट्रिक्स। तो ये मैसेज डिस्प्ले हुआ और इसका इन्वर्स जो है वो इसलिए डिस्प्ले नहीं होगा, इसकी वैल्यू नहीं निकलेगी। ओके, तो ये तो था कि कैसे हम अपना फंक्शन बनाते हैं और उसको हम कैसे रन करेंगे। अब हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं फंक्शन की। हमने बिल्ट इन फंक्शंस में पढ़ा था कि सिंपल लॉग का फंक्शन जो है वो अवेलेबल है मैटलैब में, जिसके ज़रिए से आप नेचुरल लॉग ले सकते हैं। और अगर आप लेट्स से मैं एक अपना फंक्शन बनाना चाहता हूँ log8 के नाम से, और इसका मकसद है base8 वाला लॉग लेना, तो चूंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है कि मैं डायरेक्ट base8 के लॉग वाला फंक्शन हो मैटलैब में, तो इसलिए मैंने अपना फंक्शन बना लिया log8 के नाम से, और उसको मैं एक वैल्यू पास कर रहा हूँ वेरिएबल ए में। और ये वैल्यू जो है ये स्केलर वैल्यू भी हो सकती है या कोई वेक्टर भी हो सकती है, मींस वेक्टर का मतलब है कि एक से ज़्यादा वैल्यूज़ भी हो सकती हैं इसमें। तो उन तमाम वैल्यूज़ का फिर ये log8 लेके हमें जवाब रिटर्न करेगा। इस फंक्शन के कोड के अंदर ही ऐसी कमांड्स हैं जिसके ज़रिए से जवाब रिटर्न हो जाएगा, ये फंक्शन इटसेल्फ कुछ रिटर्न नहीं करेगा। सो दैट्स वाई हमने जब ये फंक्शन लिखा तो ये हमने पहली जो ब्रैकेट है स्क्वेयर ब्रैकेट्स, इसको हमने खाली रखा, एम्प्टी रखा, मीन्स दिस फंक्शन इज़ नॉट रिटर्निंग एनीथिंग,
ठीक है ना। तो अपने फंक्शन हमने रिजर्व वर्ड लिखा, एम्प्टी स्क्वेयर ब्रैकेट्स इज इक्वल टू लॉग 8, और पैरेंथेसिस के अंदर हमने ए दिया। एंड इस फंक्शन की बॉडी में हमने एक वेरिएबल बी को नेचुरल लॉग ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ ए, ये इसका एक आंसर लिया, और फिर उसके बाद हमने उस आंसर को डिवाइड किया लॉग ऑफ 8 से, मींस के नेचुरल लॉग ऑफ 8 से, ठीक है। तो ये बेसिकली फार्मूला था कि कैसे हम नेचुरल लॉग अगर हम बिल्टिन फंक्शन से कैलकुलेट कर सकते हैं जो कि लॉग की कमांड से है, तो कैसे हम उसके ज़रिए से 8 बेस वाला लॉग ले सकते हैं किसी नंबर का या किसी वेक्टर का। अब चूंकि ए जो है वो वेक्टर होने की भी पॉसिबिलिटी है, सो दैट्स वाई हमने यहाँ पे डॉट स्लैश यूज़ किया, मीन्स वी वॉन्ट टू हैव दिस डिवीजन एलिमेंट वाइज, ओके। तो अगर लेट्स से इसमें तीन वैल्यूज़ हैं तो होगा क्या कि ये जो डिवीजन का प्रोसेस है उन तीनों वैल्यूज़ के लिए अलग अलग होगा, एलिमेंट वाइज होगा। सो इस वजह से हमने डॉट स्लैश यूज़ किया है, सिंपल स्लैश नहीं यूज़ किया, ओके। तो बी में जो भी आंसर आएगा, अगर ए स्केलर वैल्यू है तो बी का आंसर भी स्केलर होगा, अगर ए वेक्टर है तो बी का आंसर भी वेक्टर होगा। और हमने एक सिंपल ब्लैंक लाइन डिस्प्ले की इस कमांड के ज़रिए से, और उसके बाद फिर बी के आंसर को हम डिस्प्ले कर रहे हैं, ओके। तो हमने इस फंक्शन को लिखा, लिखने के बाद इसे सेव किया लॉग 8 डॉट m से, बिकॉज इस फंक्शन का नाम लॉग 8 है, तो इस फंक्शन की वह जो फाइल सेव होगी वो भी लॉग 8 डॉट m के नाम से होगी, ओके। उसके बाद हमने इस फंक्शन को रन किया। अब आपने देखा कि इसको रन करते हुए हमने किसी वेरिएबल को असाइन नहीं किया, उसकी वजह ये है कि ये फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा, ओके। सो हमने सिंपली लिखा लॉग 8, और उसके बाद हमने पैरेंथेसिस में 64 दे दिया। सो बिकॉज 64 इज इक्वल टू 8 का स्क्वायर, तो 8 की पावर 2, सो दैट्स वाई अगर इसका 8 बेस वाला लॉग लेते हैं 64 का, तो आंसर 2 आना चाहिए, तो 2 आंसर आ गया, ओके। एक और दफ़ा हमने लिया लॉग 8, इस फंक्शन को अप्लाई किया, लेकिन इस दफ़ा हमने इसे वेक्टर असाइन किया, और उस वेक्टर में तीन वैल्यूज़ हैं, 8, 64 और 1000, तो आंसर आएगा 1, 2 एंड 3.32, ओके। अब हमने एक और फंक्शन बनाया है, लेट्स से इस फंक्शन का काम है फैक्टोरियल कैलकुलेट करना। तो मैंने ये एग्जांपल इस वजह से लिखी कि एक तो हमारी मज़ीद प्रैक्टिस हो जाए अपने फंक्शन बनाने की, और दूसरी बात आपको रिकरियन का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए कि मैटलैब भी बाकी लैंग्वेजेस की तरह इसमें रिकरियन पॉसिबल है। रिकरियन का मतलब है कि एक फंक्शन के अंदर ही उस फंक्शन की कॉल हो, ओके। तो इसमें रिकरियन पॉसिबल है। तो लेट्स से फंक्शन हमने रिजर्व वर्ड लिखा आंस, का मतलब ये है ये फंक्शन कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहा है, और जो रिटर्निंग वेक्टर है उसके अंदर एक वेरिएबल आंस लिखा हुआ है, इट मींस कि इसका जो रिटर्निंग आंसर है वो एक सिंगल आंसर होगा, वो इस वेरिएबल आंस के अंदर जाएगा, एंड इज इक्वल टू फैक्टोरियल। हमने इस फंक्शन का नाम फैक्टोरियल रखा, तो ऑफ कोर्स इस फाइल को भी फैक्टोरियल डॉट एम के नाम से सेव करेंगे, ओके। और इस फंक्शन को कोई भी एक नंबर पास किया जाएगा एन, अगर ये नंबर 0 है या 1 है तो आंसर जो है वो 1 सेट हो जाएगा, और ये हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये नंबर जो हमें पास होगा इस फंक्शन को वो एक पॉजिटिव इंटीजर होगा, तो इट मींस अगर वो यानी 0 से कम नहीं होगा, 0 से ज़्यादा ही होगा, तो अगर 0 या 1 होगा इंटीजर तो आंसर जो है वो 1 सेट हो जाएगा। अदरवाइज वो जो नंबर है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा फैक्टोरियल ऑफ एन माइनस वन से, ओके। सो इट मींस के अगर लेट्स से इस फंक्शन को कॉल किया जाए ए इज इक्वल टू फैक्टोरियल ऑफ 5, तो इट मींस के 5 इसको पास हुआ, तो बिकॉज एन इज इक्वल टू 5 तो ये एल्स का पोर्शन चलेगा, 5 मल्टीप्लाइड बाय फैक्टोरियल ऑफ 4, तो इस फंक्शन ने अपने आप को कॉल किया, और नेक्स्ट टाइम जब ये अगला अगला इसका रन होगा तो उसमें अगेन एन इज नॉट 0, नाइदर 0 नॉर 1, तो इट मींस के ये वाला चलेगा कमांड, तो 4 मल्टीप्लाइड बाय फैक्टोरियल ऑफ 3, तो इसी तरह से 3 मल्टीप्लाइड बाय फैक्टोरियल ऑफ 2, फिर इसी तरह से 2 मल्टीप्लाइड बाय फैक्टोरियल ऑफ 1,
तो जब वन की बात आएगी तो फिर आंसर वन हो जाएगा, तो इट मींस के टू मल्टीप्लाइड बाय वन आंसर इज़ टू, एंड देन वो अपने कॉरेस्पॉन्डिंग कॉल किए हुए फंक्शन को रिटर्न करेगा टू, तो थ्री मल्टीप्लाइड बाई टू सिक्स, एंड देन फोर मल्टीप्लाइड बाई सिक्स 24, एंड देन फाइव मल्टीप्लाइड बाई 24 इज इक्वल टू 120। ठीक है, तो जो हमारा कॉल किया हुआ फैक्टोरियल का फंक्शन था उसके अंदर से रिकरियंस होती रही, लेकिन फाइनली हमारा कॉल किया हुआ फैक्टोरियल का फंक्शन हमें 120 रिटर्न करेगा। ओके, तो इस लेक्चर में हमने देखा कि कैसे आप मैटलैब में कंडीशनल स्टेटमेंट्स जिसमें इफ स्टेटमेंट है, इफ एल्स स्टेटमेंट है, या उनकी नेस्टिंग कर सकते हैं, या स्विच स्टेटमेंट है आप मैटलैब में लिख सकते हैं, या आप कैसे मैटलैब में लूप्स लिख सकते हैं जिनमें दो तरह के लूप्स हैं, एक वाइल का लूप है और एक फॉर का लूप है, और कैसे आप मैटलैब में अपने फंक्शन बना सकते हैं, या एक फंक्शन ना भी बनाएं तो अपना स्क्रिप्ट एक बना के मैटलैब के की फाइल में सेव कर सकते हैं, उसको रन कर सकते हैं। ओके, सो ये एक और चीज़ है कि अगर जो आपने लेट से हेल्प लिखा और अपना बनाया हुआ फंक्शन फैक्टोरियल हमने आगे लिखा, तो ये एक मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा जो कि बेसिकली फैक्टोरियल की डिस्क्रिप्शन होगी, दिस फंक्शन कैलकुलेट्स एंड रिटर्न्स फैक्टोरियल ऑफ गिवन नंबर। ये मैसेज कहाँ से आया? क्योंकि हमने जब अपना फंक्शन लिखा था तो हमने जो पहली लाइन लिखी थी कमेंट की, दिस फंक्शन कैलकुलेट्स एंड रिटर्न्स फैक्टोरियल ऑफ गिवन नंबर, तो ये इस फंक्शन की डिस्क्रिप्शन बन जाएगी। ओके, तो ये भी एक कॉमन प्रैक्टिस है कि जब हम अपना फंक्शन लिखते हैं तो हमेशा पहली लाइन लिखने के बाद एक कमेंट लिखते हैं जिसमें फंक्शन की डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, और उसका फ़ायदा ये होता है कि आप जैसे बिल्ट इन फंक्शंस में हेल्प लिख के फंक्शन का नाम लिख के आप उस फंक्शन की डिस्क्रिप्शन देख सकते थे, तो आपकी दी हुई डिस्क्रिप्शन जो कि इस पहले कमेंट में होगी वो यहाँ पर हेल्प की कमांड के ज़रिए से डिस्प्ले हो जाएगी। ओके, थैंक यू।